नमस्कार दोस्तों, मैं दिगंबर कश्यप, न्यूरोथेरेपिस्ट। अगर आपको खर्राटे आते हैं, जिसे हम स्नोरिंग के नाम से जानते हैं, तो आज मैं आपको बताऊंगा कि खर्राटे आने के कारण क्या क्या होते हैं, क्यों आते हैं खर्राटे। नींद सबको बहुत प्यारी होती है, हर व्यक्ति गहरी नींद लेना चाहता है। अगर आपके बराबर में, आपके रूम में कोई ऐसा व्यक्ति सो जाए जिसे खर्राटों की आदत है, तो आपकी सारी नींद खराब हो जानी है। नींद खराब हो जाएगी, आपका सारा दिन, अगला जो दिन है वो खराब हो जाना है। और जो व्यक्ति खर्राटे लेता है, उसको जब ये महसूस होता है कि मुझे खर्राटे आ रहे हैं, मेरी वजह से दूसरा व्यक्ति प्रभावित हो रहा है, दूसरे व्यक्तियों की नींद खराब हो रही है, तो उसे अपने आप में बहुत बुरा लगता है, वो अपने आप को बहुत हीन समझता है। अगर किसी को कोई जीभ संबंधित समस्या है तो उसको खर्राटे आ सकते हैं। किसी को गले में दिक्कत है, किसी को थायराइड की समस्या है, किसी को श्वास नली में कोई समस्या है, तो ऐसे व्यक्ति को खर्राटे आते हैं। जो लोग मोटे होते हैं, जिनका वजन ज्यादा होता है, इन लोगों को ज्यादा खर्राटे आते हैं। जिन लोगों को ऑक्सीजन की मात्रा ठीक नहीं रहती, जिनके शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा कम रहती है, ऐसे व्यक्तियों को खर्राटे आते हैं। जो बहुत ज्यादा काम करते हैं, थक चुके होते हैं, या उनको पेट की कोई समस्या रहती है, ऐसे लोगों को खर्राटे आते हैं। अगर आपको किसी भी कारण से खर्राटे आते हो, एक छोटा सा पॉइंट आपके खर्राटों को हमेशा के लिए बंद कर सकता है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को शेयर करना ना भूलें, वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें और बेल आइकन बटन जरूर दबाएं, जिससे कि हम जो भी वीडियो आपके लिए लाते हैं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। आइए जानते हैं कौन से हैं वो महत्वपूर्ण पॉइंट, जिससे हम खर्राटों की समस्या को भी हमेशा के लिए ठीक कर सकते हैं। पेशेंट को इस प्रकार से लिटाना है, और ये जो सेंटर पॉइंट है, ये निप्पल के बीच में जो सेंटर पॉइंट आता है, अब जैसे इनकी कमीज के बटन आ रहे हैं तो कमीज को साइड कर सकते हैं, और यहाँ पर हमें पॉइंट देना है। देखेंगे कैसे, अपनी उंगलियों से इस प्रकार से 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, फिर इधर चेस्ट पे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, फिर इधर 1 2 3 4 5 6 7 8। इधर हमें प्रेशर दे रहे हैं, जो ये बगल जिसको बोलते हैं आर्मपिट, इधर हमें, इधर कुछ लिम्फ नोड्स होते हैं, इधर हमें प्रेशर देना है नीचे की तरफ। तो हथेली हमें इस तरह से करनी है जो यहाँ पर प्रेशर है। फिर इस साइड करेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, फिर इधर 1 2 3 4 5 6 7 8, फिर दोबारा से करना है इसी प्रकार से 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, इधर 8 टाइम्स करना है 1 2 3 4 5 6 7 8। अब इधर 1 2 3 4 5 6 9 10 11 12, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, और इधर 1 2 3 4 5 6 7 8। फिर देखेंगे ये जो गले की उठी हुई हड्डी होती है, इसको थोड़ा सा इस प्रकार से रिलैक्स करना है, अपना हाथ इस प्रकार से रखना है और ये इस प्रकार से, और हल्का सा जर्क देना है। 2 बार किया, 1 2 1 2 1 2, ऐसा हमें 4 बार करना है। दोस्तों, अभी आपने देखा स्नोरिंग, खर्राटे जैसी समस्या के लिए न्यूरोथेरेपी का ट्रीटमेंट। अगर आप ये ट्रीटमेंट करेंगे तो आप देखेंगे कि पहले दिन से ही आपको खर्राटों जैसी समस्या में भी बहुत आराम मिल जाएगा। जिस समस्या से आप सालों से पीड़ित हैं, सालों से दुखी हो चुके हैं, बहुत बार तो आपने टेस्ट भी कराए और दवाइयाँ भी खाई, लेकिन कोई परिणाम नहीं निकला, तो इस ट्रीटमेंट से आपकी ये समस्या भी ठीक हो सकती है। कुछ खाने पीने में आपको चेंजेस करने होंगे, जैसे आपको खट्टी चीज़ों से बचना है, मिर्च मसाले, नॉनवेज, आप स्मोकिंग करते हैं, आप ड्रिंक करते हैं, तो आपको वो छोड़नी होगी।
जैसा मैंने बताया कि इसमें गला प्रभावित होता है, इसमें जीभ प्रभावित होती है। अगर आपकी नाक की हड्डी बढ़ी हुई है, आपको साइनस है, आपकी नाक का मांस बढ़ा हुआ है, तो भी आपको खर्राटों की समस्या हो सकती है। तो आपको ठंडी चीजों से भी बचना है। आप अगर पॉल्यूशन में रहते हैं तो आपको मास्क लगा कर रखना है, रुमाल आप फेस पर बांध के कवर कर सकते हैं, और ये ट्रीटमेंट आप करेंगे तो आप देखेंगे कि आपको आश्चर्यचकित परिणाम देखने को मिलेंगे।